ये गाय किसान भाई आप लोग देख रहे हैं जो आज अभी जड़ुआ पशु मंडी वैशाली बिहार में बिक्री हुई है। तो ये गाय को आप लोग को बारीकी से दिखला रहा हूँ। इसके बाद इनका उन्हें से बातचीत भी करवा रहा हूँ कि कितना में गाय है आज की मेला मंडी में खरीद हुई है किसान भाइयों। तो आप लोग इस तरफ से भी गाय की बॉडी उडी भी देख रहे होंगे किस प्रकार की ली हुई है। जो कि बच्चा भी है वो बछड़ी बच्चा के साथ में किसान जो आप लोग देख रहे होंगे। तो आप लोग इस तरफ से भी गाय देख रहे होंगे किस प्रकार की है। जो कि चमक उमक में भी काफ़ी मस्त और शानदार है। क्योंकि मीडियम से कद काठी वाली गाय है जो किसान भाई के घर के लिए काफ़ी मस्त और शानदार वाली गाय है किसान भाइयों जो आप लोग देख रहे होंगे। जो कि इस तरफ से भी गाय के फेस उसके भी बनावट देख रहे होंगे जो कुछ इस प्रकार से ली हुई है। ये डेयरी के लिए खरीद के हैं कि घर के लिए? घर के लिए है ना। जो कि गाय है ये घर के लिए दूध खाने के लिए रखा जाएगा जो कि काफ़ी मीडियम से कद काठी है जो कि किसान भाई के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी मस्त और शानदार है। जो कि ये गाय है ये अभी फर्स्ट ब्यात वाली ही गाय है। ये गाय दांत में कितना बतलाया गया था? दांत में 2 बतलाया गया। बच्चा है वो बछड़ी है ना। दूध कितना बतलाया गया है व्यापारी भाई द्वारा? 20 लीटर। लेकिन आपके नज़र में कितना दूध करेगी? 16-17 लीटर। और रेट कितना मांगा गया था? रेट तो मांगा गया था 1,10,000। 1,10,000 अधिक मांगा था। लेकिन कितना में खरीद हुआ? 71,000 में। जो कि ये गाय देख रहे हैं आज की मेला मंडी जड़ुआ पशु मंडी से 71,000 रुपये में गाय की बिक्री हुई है जो आप लोग देख रहे हैं। जो किसान भाई द्वारा घर के लिए गाय खरीद किया गया है 71,000 में। जो कि बैक शर्डर की भी बनावट देख रहे होंगे जो कुछ इस प्रकार से ली हुई है जो कि काफ़ी आसानी के साथ 15 लीटर के इर्द गिर्द दूध करेगी। जो कि बतलाने के लिए कितना भी दूध बतलाया जाए लेकिन 15 लीटर के इर्द गिर्द दूध वाली है गाय किसान भाई जो देख सकते हो। दोनों तरफ से दुहाई हो रहा है। तो चलिए आप लोग को अगली गाय को लेकर चलने का प्रयास कर रहा हूँ किसान। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। ये वाली भी गाय देख रहे हैं जो आज जड़ुआ पशु मंडी वैशाली बिहार में बिक्री के लिए उपलब्ध हुई है। तो ये वाली भी गाय को आप लोग को बारीकी से दिखला रहा हूँ। उसके बाद इनका उन्हें से बातचीत भी करवा रहा हूँ जो कि फर्स्ट ब्यात के क्रॉस ब्रीड नस्ल के वाली भी गाय है किसान भाइयों। क्योंकि गाय के आप लोग को अब चाल ढाल भी देखने को मिलेगा किसान भाइयों गाय किस प्रकार की है। जो कि बैक से ऑर्डर की भी बनावट देख रहा हूँ जो कुछ इस प्रकार से ली हुई है जो आप लोग देख रहे हैं। तो आप लोग को करीब से ऑर्डर भी दिखला रहा हूँ जो कि ऑर्डर दिखे होगा किस प्रकार की वो आप लोग को पता चल सके। जो कि साहिवाल क्रॉस ब्रीड नस्ल के गाय के समय जो घर में दूध खाने के लिए जो कि मीडियम से कद काठे वाली गाय है जो आप लोग देख रहे होंगे। हेलो जो कि छिम्मे की भी बनावट देख रहे हो जो कुछ इस प्रकार से ली हुई जो कि दूरी पर भी काफ़ी मस्त ले हुई है। एक गाय दांत में कितना है? दांत में 4 है। बच्चा क्या ले है? बच्चा ली हुई है। और कितना देर पहले बच्चा की है वाली गाय? 7 बजे सुबह में किया। आने वाले समय में दूध कितना करेगी? 20 प्लस में भी दूध करेगी। और रेट कितना रखे हुए हैं? 1,25,000। जो कि ये गाय की रेट की बात की है तो आज की मेला मंडी में 1,25,000 वाली गाय की रेट रखी है जो आप लोग देख सकते हो। जो लगभग 3-4 घंटा पहले ही ये गाय है बच्चा की है किसान भाइयों। जो आप लोग छिम्मी उम्मी के भी बनावट और दूरी भी देख रहे हो जो कि काफ़ी मस्त और शानदार ली हुई है गाय है किसान भाइयों। कहने के कुछ कहा जाए लेकिन वही 75 से 80 के इर्द गिर्द वाली गाय है किसान भाइयों मेरी नज़रिया से। जो कहने के लिए कुछ भी कहा जाए किसान भाइयों।
तो मैं कोशिश करूंगा आप लोग को अगली गाय को लेकर चलने का किसान भाइयों। वाली गाय किसान भाई आप लोग देख रहे हैं जो आज जड़ुआ पशु मंडी वैशाली बिहार में बिक्री के लिए उपलब्ध हुई है। तो एक गाय को आप लोग को बारीकी से दिखलाऊंगा, इसके बाद इनका उनसे बातचीत भी करवा रहा हूँ किसान भाइयों। जो कि टाइट अडर की वाली गाय है जो डेयरी फार्म में रखने के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी मस्त और शानदार वाली गाय है, जो कि सिंग में भी ये गाय ली हुई है। और बच्चा क्या अच्छी ली हुई है? बच्चा बाछा ली हुई है। और दूध कितना करेगी भैंस? 25 लीटर। गाय वाला पैसा दिया। जो कि ऑर्डर की भी बनावट करीब से दिखला रहा हूँ, जो कि करीब से ऑर्डर की बनावट है वो कुछ इस प्रकार से ली हुई है। और फ्रंट से भी ऑर्डर की बनावट देख सकते हो किसान भाई किस प्रकार की ली हुई है, जो कि छिम्मी की बनावट है वह कुछ इस प्रकार से ली हुई है। आप लोग इस तरफ से भी गाय की बनावट देख रहे हैं किस प्रकार की है। ऑर्डर भी देख सकते हो करीब से किसान भाइयों। एक गाय दांत में कितना है? 6 दांत। दांत में 6 है और बच्चा क्या ले है? बाछा ली हुई है। कितना दिन पहले बच्चा की है? 3-4 दिन का। 3-4 दिन पहले की है ना। अभी दूध कितना रेडी है खीर सा? 26 रेडी है। 26 लीटर अभी रेडी है। और रेट कितना रखे हुए हैं? 1,55,000। 1,55,000 वाजिब बतलाइए एक रेट। 1,35,000 काट छाट के 1,35,000। जो कि गाय की रेट की बात की जाए तो आज की मेला मंडी में 1,35,000 वाली गाय की रेट रखी गई है, जो आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो किसान भाइयों। जो कहीं ना कहीं काफ़ी मस्त और शानदार गाय है डेयरी फार्म में रखने के लिए किसान भाइयों। जो कहने के लिए कुछ भी बोला जाए लेकिन 80 से 90 के बीच में गाय होगी तो काफ़ी मस्त और शानदार रहेगी किसान भाइयों मेरी नज़रिया से। लेकिन आप लोग अपनी नज़रिया से भी अनुमान लगाइए किसान भाइयों कितना की गाय है जो आप लोग देख रहे होंगे। जो कि मेला मंडी में कहने के लिए कुछ भी कहा जाए लेकिन अपनी नज़रिया और तजुर्बा से ही गाय को खरीद कीजिए किसान भाई। तो चलिए आप लोग को अगली गाय को लेकर चलने का प्रयास कर रहा हूँ। वाली गाय किसान भाई अब आप लोग देख रहे हैं जो आज जड़ुआ पशु मंडी वैशाली बिहार में बिक्री के लिए उपलब्ध हुई है। तो एक गाय को आप लोग को बारीकी से दिखला रहा हूँ, इसके बाद इनका उनसे बातचीत भी करवा रहा हूँ। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा किसान भाइयों। जो कि क्रॉस ब्रीड नस्ल की गाय है, जो कि घर में रखने के लिए दूध खाने के लिए काफ़ी मस्त और शानदार वाली गाय है। जो कि ऑर्डर की बनावट करीब से देख सकते हो, जो कुछ इस प्रकार से ली हुई है। क्योंकि इस पे ग्राहक भाई भी लगे हुए हैं और बातचीत भी चले किसानों में। जो कि आप लोग देख रहे होंगे ऑर्डर की भी क्वालिटी किस प्रकार से ली हुई है। चाल ढाल भी देख रहे हैं किसानों, जो कुछ इस प्रकार से गाय ली हुई है, जो कि मीडियम से कद काठी वाली है गाय है किसान भाइयों। जो कि बच्चा को भी देख सकते हो, जो कि यही वाली बच्चा क्या ले है जी? बाछा ले, जो कि आप लोग देख सकते हो किसान भाइयों बछड़ा बच्चा के साथ में है, जो आप लोग स्क्रीन पर बैठी हुई बच्चा को भी देख रहे होंगे। और यही वाली गाय है मीडियम से कद काठी। तो चलिए आप लोग को इनका उनसे बातचीत भी करवा रहा हूँ। एक गाय दांत में कितना है जी? मिली हुई है। और ब्यात में कितना है? दूसरा ब्यात है। पाछा बच्चा ली हुई है ना। कितना दिन पहले बच्चा की है? 8 दिन पहले की है ना।
जो कि गाय पे ग्राहक भाई भी लगे हुए हैं और बातचीत भी चल रही है, जो आप लोग देख रहे होंगे किसान भाइयों। और ग्राहक है गाय पे बातचीत चल रही है, जो आप लोग देख रहे होंगे किसान भाइयों। रेट कितना रखे हुए हैं जी? 75,000। जो कि गाय की रेट की बात की है तो आज की मेला मंडी में 75,000 ये वाली गाय की रेट रखी गई है। तो मैं कोशिश करूँगा किसान भाई आप लोग को अगली गाय को लेकर चलेगा, लेकिन वही 50 के इर्द गिर्द में होगी तो काफ़ी मस्त और शानदार गाय रहेगी किसान भाई। तो चलिए अगली गाय को चल रहा हूँ।